यार ठीक हो खुश हो तो वीडियो कहने पे हैं एक नाला नाला दे नाल टपके से बड़े खूबसूरत सार ते कहाँ ते मुख्तलिफ यानी पौधे नजर आए ते उन वाला नसा इलाज बड़ा था सब दोस्तों को इलाज हमारे का क्या हाल है ठीक हो खुश हो ठीक ठाक हो तो वीडियो दे देखो अस नाले दे नाल टपके से बड़ा खूबसूरत नाल मुख्तलिफ पौधे हैं यानी सार हैं सारे सिले सार से उर्दू अंग्रेजी क्या समझ ते नाल बेहतरीन भी पौधे हैं बड़े सोहने लगे वाला सब तभी लाग खूबसूरत बड़ा दिल सुने दे पे उसने मज़ा आ गया उम्मीद कर रहा हूँ खुश हो सब कुछ कोई वीडियो देखने परेशान भाई जान देख ना इधर इधर क्या देगी मैं आप कर अल्लाह पाक ने को 20 साल बाद बाल देते हैं एक यो बाल है मेरा हम साए दा मेहरबानी बड़ा पोतरे है छोटा हो हम साए ने मेहरबानी है हम साए दा मेहरबानी है हम साए ने